अस्सलाम वालेकुम दोस्तों, कैसे हैं? उम्मीद है कि आप खैरियत से होंगे। डॉक्टर तनवीर नई वीडियो के साथ आपकी खिदमत में हाजिर है। दोस्तों, जैसा कि आप जानते हैं कि इस YouTube पर आपको हेल्थ से रिलेटेड जो है वो वीडियोस भी बताई जाती हैं। इसके अलावा तकरीबात की कवरेज भी जो है वो इंशाल्लाह ताला की जाएगी। और इसके अलावा मैं कोशिश कर रहा हूं कि जो फेमस लोग हैं उनके इंटरव्यूज भी किए जाएं ताकि आपको उनसे कुछ ना कुछ फायदा हासिल हो सके। दोस्तों, चलते हैं। आज की जो वीडियो है वो बड़ी अहम वीडियो है। अक्सर दोस्त जो हैं वो मुझे कहते हैं जी कि हिचकी लगती है। हिचकी आम है, चलते फिरते लग जाती है, सोते हुए लग जाती है, उठते बैठते लग जाती है। ये मसला हर एक के साथ रहता है। मैदे का फतूर है दोस्तों ये, जिसकी वजह से आपको जो है वो हिचकी का मसला रहता है और हिचकी जो है वो लग जाती है। अब आपने करना क्या है, जब भी आपने खाना खाना है, हर खाने के बाद आपने आधी चम्मच जो है अजवाइन की ले लेनी करनी है। पानी के साथ आप उसको ले लिया करें तो इंशाल्लाह ताला आप देखेंगे कि आपकी हिचकी जो है वो आना बंद हो गई है। ये कम से कम आप 1-2 माह तक ये सिलसिला जारी रखें। अगर आप इसको मुस्तकिल भी रखते हैं तो इसमें कोई मजाका नहीं है, क्योंकि एक तो आपका खाना जो है वो बड़े आराम से हजम हो जाया करेगा, ठीक है। तो मैदा जो है वो खाली हो जाया करेगा थोड़ी देर में। तो आप, क्योंकि बाज़ लोग ऐसे हैं कि बहुत ज़्यादा खाते हैं, ठीक है, तो खाना ज़रा कम कीजिए, खाने में थोड़ी सी जो है वो भूख रख लीजिए कीजिए। अच्छा दोस्तों, अगर आप मेरा ये चैनल जो है वो सब्सक्राइब करते हैं तो और बेल आइकॉन को भी प्रेस कर लेते हैं तो आने वाली वीडियो जो है वो आपको मिलती रहेंगी। बहुत शुक्रिया दोस्तों आपका। अल्लाह ताला आपको खुश रखे, सलामत रखे।